आज ये जो ब्रेक मारने पे जो लाइट जलती है पीछे की ब्रेक, उसकी जो स्विच आती है ना वो बदलना बताऊंगा। जैसे कि मैंने जब ये हाइड्रोलिक करवाया तो जो इसमें स्विच आती है, ये रहा इसका पोर्ट, वो नहीं थी इसके अंदर, जो पुरानी थी वर्किंग नहीं कर रही थी, तो मैंने इसको नया ढूंढ के निकाला है। ये रही स्विच, ओरिजिनल महिंद्रा की है। ये मुझे अराउंड 180 की पड़ी है। अब जब भी ऐसी कोई लाइट वेट लेने, स्विच या कुछ भी लेने जाए, इसका सैंपल लेके जाएं। ये ऐसी दिखती है। इसमें जो कुछ नए मॉडल आ गए हैं उसमें ये 4 पिन के साथ आता है। यह अपनी जो है पुराना मॉडल, इसमें 2 पिन है। ये इसका सॉकेट है और ये इसमें इसको प्लग करना है। लेकिन उससे पहले हम इसको पहले यहाँ पे ये जो यहाँ पे इसमें इंस्टॉल कर लेंगे। इसका मैकेनिज़्म बहुत सिंपल है। ऐसे ये पुश रहेगा तो लाइट नहीं जलेगी, जो आप ब्रेक मारोगे ये रिलीज़ होगी और आप पीछे की ब्रेक लाइट जल जाएगी। ठीक है, इसको मैं यहाँ पे इंस्टॉल करता हूँ, आपको बताता हूँ उसके लिए कैसे करना है। पहले आप ये बोल्ट है जो इसकी सेटिंग के लिए यूज़ होगा, इसमें आपको इसको डाल के ऐसे घुमाना है। ऐसे घुमाना है इसको। इसको कैसे सेट करते हैं मैं आपको बता देता हूँ। आपको ऐसे करते जाना है। यहाँ पे आप देखेंगे तो ये रहा पैड जो इसको टच करेगा। आपको जब तक घुमाना, जब तक ये इसको टच ना कर जाए। ठीक है, ये हमारा हो गया। लेकिन प्रॉब्लम ये हमारे यहाँ पे ये आ रहा है कि ये लाइट इसको टच नहीं कर रही है। तो उसके लिए जो इसमें बोल्ट था उसको हम निकाल लेंगे। अब वो बोल्ट निकाल के आपको मैं दिखाता हूँ। अब यहाँ पे मैंने ये स्विच सेट की है। इसमें जो बोल्ट अंदर से लगा रहा था वो मैंने यहाँ बाहर से सेट कर दिया है। जब आप ब्रेक मारोगे तो ये जो ब्लैक पोर्शन है जो निकल रहा है, ये निकलने पे ब्रेक लाइट चालू हो जाएगी। ये सब सेट करने के बाद जो ये बोल्ट अंदर से, इसको आप टाइट कर लो। ठीक है, इसको टाइट करने के बाद आपका काम हो जाएगा। पीछे फिर ये केबल लगाना है, वो बता देता हूँ मैं। पहले मैं बोल्ट टाइट कर लेता हूँ पीछे से। ये बोल्ट मैंने फिट कर दिया यहाँ पीछे। ज़्यादा आपको वो टाइट नहीं करना है, थोड़ा ही टाइट करना है, बस ये हिले ना स्विच, बस ये काम हो गया अपना। ऐसे ब्रेक मारने पे लाइट जलेगी। अब इसका सॉकेट, ये रहा इसका सॉकेट। ये अपनी स्विच है, दिख रही है ये नहीं। ठीक है, इसमें आप ध्यान से देखेंगे तो इसका भी ये सॉकेट ऐसे है। ये इसको, ये देखो ये सोए हुए टाइप का वीडियो वो है, तो इसको ऐसे और ऐसे देखेंगे तो आपको ये रहा लॉकिंग। इसमें ये लॉक, ये वाला लॉक फंसेगा। ये आपको ऐसे ये करके जैसे ऐसे पुश करना है। ये लग गया आपका। ठीक है, ये आपकी अब लाइट चालू हो जाएगी। मैं आपको दिखाता हूँ ये वर्किंग कैसे करता है। अभी मैं इसको मैन्युअली सेट करता हूँ कि ब्रेक मारने में लाइट कैसे चलेगी, क्योंकि अभी कोई है नहीं जिससे मैं बता सकूँ आपको ब्रेक दबा के और आप वीडियो शूट करके। इसमें मैं इसको कोई पाना फंसा के ऐसा कुछ इसको दबा के रखूँगा और पीछे आपको लाइट दिखाऊँगा लाइट जलती कैसे है। जैसे मैंने अभी ये पकड़ डाल के ये इसको मैंने यहाँ से रिलीज़ करवा दिया है, क्योंकि अभी कोई है नहीं ब्रेक मारने के लिए। फिर आपको मैं दिखाता हूँ लाइट कैसे जलेगी पीछे की। दिनों में भी इसका पूरा क्लियर नहीं दिख रहा है। जैसे देखो ऐसे लाइट जलेगी पूरी इसकी। ये रही ब्रेक लाइट इसकी। सेम इसमें डीम है काफ़ी। इसको मैं आपको दिखाता हूँ। प्रॉब्लम में कुछ लगता है, लेकिन तो भी ये डीम है। इसमें वायरिंग में थोड़ी प्रॉब्लम हुई होगी, लेकिन ऐसे ब्रेक मारने पे लाइट जलेगी। आप जब ब्रेक रिलीज़ कर देंगे तो ये बंद हो जाएगी। अब मैं इसका ये पकड़ निकाल लूँगा। निकल गया।
आप देखेंगे तो इसकी लाइट अब बंद हो गई है। इसका क्या फ़ायदा है कि जैसे रात में आप ब्रेक मारते हो गाड़ी की तो पीछे वाले को मालूम पड़ता है कि आपकी गाड़ी में ब्रेक लगा है। ठीक है, ये ज़रूरी पार्ट है। बस आज का वीडियो पूरा होता है। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।